After amphibians, we come to the next class, reptilians, and their first amniotes that are possessing all the extra embryonic membranes during their developmental stages. तो इसमें हमने पहले ही classification में देखा है जितने भी reptiles हैं और whatever we are left with birds and mammals, all they are amniotic in nature. Amniotic means they are having the extra embryonic membranes. चाहे chorion है, amnion है, या yolk sac है, ये सब membranes present होती हैं during their developmental stages, उनकी embryo के चारों तरफ. और उससे पहले जब हमने देखा था कि we have studied amphibians, amphibians पढ़े थे या fishes पढ़े थे, they were considered under the anamniotes. Anamniotes means उनमें extra embryonic membranes were absent. तो already we have discussed all these things. So we start with the reptilians. तो reptilians में first of all, if we talk about the meaning of reptile, reptiles means creeping mode of locomotion is there. रेंगने वाले, creeping mode of locomotion. So these are the animals or organisms that are possessing the creeping, जो कि रेंगते हैं walls पे या earth surfaces पे, wherever they are having their habitats. I mean to say they are first land plants, successful land plants होते हैं, but even some aquatic forms are also present that we see later on. वो हम बाद में देखेंगे. लेकिन creeping mode of locomotion is a characteristic feature of these reptiles. That is why they are possessed by, they are having their specific names and they are called reptilians. And if we talk about the time period, Mesozoic era was the dominant age, or we can say golden age of these reptiles. So they were dominant in Mesozoic era. Clear? Cold-blooded or poikilothermous, temperature change is also there, just like the amphibians. So in mein bhi kya hota hai? Temperature variations. They can change their body temperature according to the environment. That is why they come under the poikilothermous. Kis mein aate hain? Poikilotherms mein aate hain, aur cold-blooded mein, ya we can say they are also called the ectothermals. Poikilothermal. Clear? So reptiles were the first successful land plants, first successful due to the presence of four limbs. Jitni four limbs present thi, with the help of these limbs they were able to crawl on the surfaces. ठीक है, और four limbs की each limbs were having the five digits. ठीक है, तो first successful terrestrial organisms. Animals, these reptiles are, exoskeleton is dry. Exoskeleton mein kya hota hai? It is dry, rough and cornified. That is, skin rough hoti hai, dry and cornified, and exoskeleton is processed by dry or we can say horny scutes or scales, epidermal scales or horny, horn ki tarah or hard jo hote hain, horny epidermal scutes or scales, or skin bhi jo hoti hai inki rough and dry, having rough and dry skin. बिल्कुल ड्राई स्किन होती है, विदाउट एनी मॉइस्ट ग्लैंड्स, रफ एंड ड्राई विदाउट ग्लैंड्स, जो कि हमें देखने को मिलते ही हैं, दूर से ही पहचाने जाते हैं, जो लाइक लिजर्ड्स वगैरह की स्किन वी आर एबल टू रिकॉग्नाइज, और मोर ओवर क्रोकोडाइल्स में भी हॉर्निफाइड स्किन होती है. तो ऑल दे बिलोंग टू द रेप्टिलियंस. कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल हैविंग क्लोएका. Cloaca means ki elementary canal, genital duct or excretory system, they open into a common aperture. ठीक है, तो this is regarding the same just like that of amphibians. तो cloaca is present and elementary canal is complete. ठीक है, having a common feature of these elementary canal, excretory system and genital ducts, reproductive system. ठीक है, heart is three chambered but sometimes four chambered as in case of crocodiles. ठीक है, four chambered also as in case of crocodiles. जैसे धीरे धीरे evolution हो रहा है, development हो रही है, fishes में two chambered था,
एम्फीबियंस में थ्री चैम्बर्ड है, इसमें भी थ्री चैम्बर्ड है, बट फोर चैम्बर इज देयर इन सम एनिमल्स सच एज इन क्रोकोडाइल्स. क्लियर. स्कल इज मोनोकोंडाइलिक, एक सिंगल ओपनिंग होती है, सॉरी प्रोसेस होता है, दैट इज फिक्स विद द फर्स्ट वर्टिब्रा, ओपनिंग ऑफ द फर्स्ट वर्टिब्रा, जिसको हम मोनोकोंडाइलिक स्कल बोलते हैं. क्रेनियल यानी कि जो क्रेनियल नर्व्स होती हैं, दे आर 12 पेयर्स होती हैं, जैसे कि एम्फीबियंस में 10 पेयर्स थी, इसमें 12 पेयर्स होती हैं. एक इंपॉर्टेंट जेकेप्सस ऑर्गन्स होते हैं इनकी बकल कैविटी, माउथ की जो बकल कैविटी होती है ना, उसके ऊपर इंपॉर्टेंट कुछ ऑल्फैक्टरी ऑर्गन्स, दे आर कंसर्न विद द स्मेल पावर. ठीक है, तो उसमें जेकेप्सस ऑर्गन्स आर प्रेजेंट, वी कॉमनली कॉल्ड दी जेकेप्सस ऑर्गन्स आर इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ रेप्टाइल्स. They are meant for the smell, or we can say for the olfactory purposes. Olfactory is they are concerned with sense of smell. Next आता है fertilization is internal. Internal fertilization is there, and they show the viviparous, sorry oviparous condition, but development is direct. Development क्या होती है? Development is direct, there is no indirect development, or moreover I have written on upper side, so development is direct. One most important character, इनके eggs जो होते हैं ना, उनके चारों तरफ shell आ जाती है, cleoidic eggs होते हैं, that means they are having the calcium carbonate shell, जिसके कारण वो क्या होते हैं, they are not dried in the sunlight, calcium carbonate shell, and this is an advantage features over the amphibians. Amphibians ke eggs jo the without any covering the, and they were dried in the sun, and ultimately this is the main cause of their disappearance, or they are having less number of species. But the fucks in case of reptiles, the this is also a more important character, that their eggs are cleidoic, or they are having covering, and most important cause also for their successful survival on this earth. ठीक है, तो cleidoic eggs having calcium carbonate shell is predominant feature. Fertilization तो internal होती ही होती है, and parental care भी देखने को मिलती है. तो this is regarding the important features that I want to tell you, जो मैंने आपको बताए हैं. अब हम इसके कुछ स्पेसिफिक मेंबर्स देखते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे मेंबर्स हैं, जैसे कि स्नेक्स भी इसमें आते हैं, एंड दे आर हैविंग सम इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स ऑल्सो. तो अगेन वन आई वॉन्ट टू टेल यू कि देर इज नो नीड टू लर्न अबाउट देयर क्लासिफिकेशन, वट एवर ऑर्डर्स दे आर प्रोसेसिंग. आई विल मैंशन, बट स्ट्रेस शुड बी गिवन ऑन देयर स्पेसिफिक नेम्स एंड अलॉन्ग विद देयर साइंटिफिक नेम्स. वो हमें टिप्स पे होने चाहिए, क्योंकि जब वो मिक्स हो जाएंगे तो इतने सारे क्लासिफिकेशन और एनिमल्स को लर्न करने में हमें कन्फ्यूज़न हो जाती है. इसलिए हम बहुत लिमिटेड करें, एनसीईआरटी के लेवल तक करें, तो इट विल बी बेटर फॉर अस. तो सबसे पहले हम देखते हैं सब क्लास एनाप्सीडा, क्लास रेप्टिलिया की अंडर सब क्लास एनाप्सीडा और ऑर्डर किलोनिया से बिलोंग करने वाले कुछ स्पेसिफिक ऑर्गेनिजम्स दिए हुए हैं, जैसे कि टर्टल्स एंड वी कैन से टॉर्टोइस. उनके क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, तो जैसे कि हमें मालूम है कि दे आर हैविंग सम हॉर्नी शेल, उनकी हॉर्नी शेल जिसको हम कार्पेस बोलते हैं, ऊपर से कार्पेस और नीचे से क्या कहते हैं उसको, प्लास्ट्रोन बोलते हैं. तो दैट वी सी नाउ. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इफ़ यू टॉक अबाउट सच काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स दैट आर बिलोंगिंग टू क्लास किलोनिया, तो इसमें टेरेस्ट्रियल फॉर्म्स भी मिलती हैं, लैंड में रहने वाली फ्रेश वाटर, एंड इवन दे आर फॉर्मिंग मेरीन फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं, और marine forms are also there. Marine forms are also there. तो main मैंने आपको बताया था horny shells होती हैं इनकी ऊपर, जिनके अंदर इनकी body जा सकती है. तो horny shells के two parts होते हैं, upper part dorsal को हम बोलते हैं carpus. ठीक है, carpus is dorsal, और जो ventral होता है उसको हम क्या कहते हैं, plastron. The ventral part is called the plastron. Name इनके अजीब अजीब से हैं, but we have to learn plastron. इज वेंट्रल बॉडी इनकी जो होती है, हेड लिम्स जो इनकी हेड है, और बीच का जो ट्रंक वाला पार्ट है और टेल है, दैट कैन बी पुश्ड इनसाइड दिस कार्पस. उसके अंदर वो अपनी बॉडी के अंदर उस
उस कार्पेस के अंदर अपनी बॉडी को ले जाते हैं एंड समटाइम्स दे टेक इट आउट. ठीक है, ये तो हमने देखा होगा जब भी हम टॉर्टोइस वगैरह को देखते हैं कॉमन वी सी. तो दिस इज वेंट्रल. ठीक है, एक बार फिर से बताती हूँ, जो इनकी हॉर्नी शेल्स हैं डॉर्सल कार्पेस लाइक स्ट्रक्चर जो उनकी कवरिंग होती है बिल्कुल हॉर्न लाइक हार्ड सी होती है, दैट इज एपिडर्मल अपर स्किन जिसके अंदर इनकी बॉडी प्रेजेंट होती है. और प्लास्टोन इज वेंट्रल पार्ट. और इनका जो जाज होते हैं ना माउथ इज ऑल्सो हॉर्नी. देखा होगा आपने माउथ जो होगा दे आर ऑल्सो हॉर्नी. ये एक इनके स्पेसिफिक फीचर माने जाते हैं करेक्टरिस्टिक्स. और इसी को ही हमने लर्न करना. और इसमें कौन से आते हैं किलोन जिसको कि हम बोलते हैं मैरीन टर्टल. मैरीन टर्टल और वन मोर इज गिवन टॉर्टोइस. टॉर्टोइस में टस्टूडो. टस्टूडो इज ए साइंटिफिक नेम. और टेरेस्ट्रियल इसका क्या नेम है लैंड टॉर्टोइस. लैंड टॉर्टोइस देट आर हैविंग लॉन्ग लाइफ साइकिल. आपको जैसे मालूम है इनकी लाइफ साइकिल भी 200-300 ईयर्स के आसपास होती है. तो ये इंपॉर्टेंट करेक्टर है जिसका किलोनिया किलोन एंड टस्टूडो आर इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनिजम्स दैट बिलोंग टू क्लास किलोनिया. नेक्स्ट इज अगर हम बात करें तो नेक्स्ट ऑर्डर आता है डायोप्सीडा. डायोप्सीडा के अंदर ऑर्डर डायोप्सीडा के अंदर थ्री ऑर्डर सॉरी डायोप्सीडा इज ए सब क्लास. सब क्लास डायोप्सीडा के अंदर वी सी थ्री ऑर्डर्स. उसमें सबसे पहले जो हम देखते हैं जो फॉसिल फॉर्म में होता है रियानो राइनकोसिफेलिया. राइनकोसिफेलिया इसकी जितने भी मेंबर्स हैं ना ऑल स्पीशीज आर इन एक्सटिंक्ट है. एक्सटिंक्ट है एक्सपेक्ट एक्सेप्ट वन. एक जो लिविंग फॉसिल की फॉर्म में है उसका नाम क्या है व्हाट इज दैट नेम. दे आर हैविंग सम कॉमन नेम क्यूटारा. और उसका वैसे स्फेनोडॉन नाम गिवन है. फॉर एग्जांपल स्फेनोडॉन कॉमन नेम इसको क्यूटारा भी बोलते हैं. ठीक है, और यही एक लिविंग फॉसिल बचा है इस क्लास से रिलेटेड. नाउ वी सी टू द नेक्स्ट क्लास दैट इज ऑर्डर स्क्वामेटा. और ये किससे बिलोंग करता है लीजर्ड्स या स्नेक्स. ऑर्डर स्क्वामेटा में ऑल द लीजर्ड्स और स्नेक्स कम. लीजर्ड्स प्लस स्नेक्स. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है क्लास रेप्टिलिया का क्योंकि मोस्टली स्नेक्स और लीजर्ड से ही पहचाना जाता है क्लास रेप्टिलिया. तो स्टडी ऑफ लीजर्ड इज आल्सो कॉल्ड दी व्हाट वी कॉल सेरेंटोलॉजी. अगर हम सबसे पहले लीजर्ड से स्टार्ट करते हैं ये भी एक इम्पॉर्टेंट टर्म है जनरल वे में आ सकती है. स्टडी ऑफ लीजर्ड कम्स अंडर सेरेंटोलॉजी. और स्टडी ऑफ रेप्टाइल्स इज हर्पिटोलॉजी. ये मैं बताना भूल गई थी. तो स्टडी ऑफ रेप्टाइल्स इज हर्पिटोलॉजी एंड स्टडी ऑफ लीजर्ड स्पेसिफिकली इज सीरेंटोलॉजी. अब हम देखते हैं इनके इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं लीजर्ड्स के. स्टडी ऑफ लीजर्ड इज कॉल्ड सोरोलॉजी नॉट सीरेंटोलॉजी. बाय मिस्टेकन इट केम आउट सोरोलॉजी. एंड स्टडी ऑफ स्नेक्स वी विल बी लुकिंग एंड सर्पेंटोलॉजी. सीरेंटोलॉजी नहीं था दैट इज एन अनदर टर्म दैट वी डिस्कस लेटर ऑन. स्टडी ऑफ लीजर्ड्स को बोलते हैं. अब हम देखते हैं इसमें सबसे पहले तो वॉर्ड लीजर्ड आती है हेमीडेक्टाइलस. हेमीडेक्टाइलस फ्लेवी रीडीज इज ए स्पीशीज. हेमीडेक्टाइलस हेमीडेक्टाइलस वॉर लीजर्ड ग्रेट पावर ऑफ ऑटोटॉमी. जैसे कि इनकी टेल कट जाती है तो रीजनरेशन से दोबारा हो जाती है. ये एक इनका इंपॉर्टेंट फीचर है. ओनली नेम्स आई एम टेलिंग यू वी हैव टू नेम. नेक्स्ट आता है कैलोटस गार्डन लीजर्ड. ब्लड सकर भी बोलते हैं कैलोटस और गार्डन लीजर्ड. और इसमें वी सी इट हैज एबिलिटी टू चेंज दी कलर. ये भी हमें पता है. नेक्स्ट वी सी विच इज़ अ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैमिलियन ट्री लीजर्ड. वी पैरस होता है कैमिलियन बहुत बड़ा होता है.
थोड़ा सा इसका कैलोटस की तरह ही शेप होता है, जिसको हम ट्री लिजर्ड बोलते हैं. ठीक है, ट्री लिजर्ड. दी स्पेसिमेंस आर मोस्टली प्रेजेंट इन लैब्स, लैब्स में प्रेजेंट होते हैं जितने भी ये इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिजम्स हैं. और वन इज ड्रेको फ्लाइंग लिजर्ड, एक ट्री से दूसरे ट्री में चलती है विद द हेल्प ऑफ दी लेटरन स्किल एक्सटेंशंस, अपने स्किन की एक्सटेंशन से इट कैन फ्लाई फ्रॉम वन ट्री टू दी अनदर ट्री. तो फ्लाइंग लिजर्ड बोलते हैं क्योंकि फ्लाई कर सकती है एक ट्री से दूसरी ट्री से विद द हेल्प ऑफ स्किन एक्सटेंशंस. तो और भी इम्पॉर्टेंट, वन कैन सी ग्लास स्नेक, ग्लास लिजर्ड भी इज ऑल्सो देयर, ग्लास स्नेक सॉरी, ओफियोसोरस लिम्बलेस लीडर लिजर्ड सॉरी ओफियोसोरस. Limbless lizard, or we can say glass snake also. Limbless leader, lizard, or glass snake. तो हमने नाम ही याद करने हैं scientific और उनके common names. ठीक है, कुछ important characteristics जो कि हमें जानते हैं बहुत common, जैसे हमें reptile के बारे में भी have shown, seen, we have heard कि autotomy show करती हैं, और calotus has a property to change its color. ब्लड सकर भी बोलते हैं इसको. कैमिलियन इज ए ट्री लिजर्ड मिलता है, इसका साइज काफ़ी बड़ा होता है. और ड्रेको इज ए फ्लाइंग लिजर्ड, एबिलिटी टू फ्लाई इन द ऑन द ट्रीज, एक ट्री से दूसरी ट्री में जाने में. और लिम्बलेस लिजर्ड और ग्लास स्नेक जिसको हम ओफियोसोरस बोलते हैं. ठीक है, तो अब हम देखते हैं स्नेक्स बहुत डिटेल में. स्नेक्स हैं इंपॉर्टेंट, स्नेक्स कौन से हैं, पॉइजनलेस कौन से हैं, और जिनमें पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं और पॉइजनस कौन से हैं, दैट वी सी नाउ. सो वी कम टू दी स्नेक्स अंडर द ऑर्डर स्क्वामेटा. सो स्टडी ऑफ स्नेक्स कम अंडर दी ऑफियोलॉजी, ऑफियोलॉजी भी बोलते हैं, एंड इट इज ऑल्सो कॉल्ड सर्पेंटोलॉजी, सर्पेंटोलॉजी दैट इज द स्टडी ऑफ स्नेक्स. तो एक स्पेशल ब्रांच होती है स्नेक्स को स्टडी करने के लिए. वट काइंड ऑफ स्नेक्स आर यूजफुल, दैट मीन्स दे आर फॉर्मर्स और फ्रेंड, और पॉइजनस लेस कौन से होते हैं, एंड द स्नेक्स विद पॉइजन आर वट काइंड ऑफ स्नेक्स आर पॉइजनस, किस तरह के पॉइजनस स्नेक्स होते हैं, और कैसे वट काइंड ऑफ टॉक्सिन्स आर प्रेजेंट इन दीज स्नेक्स. तो ये सब चीज़ें हम ऑफियोलॉजी के अंदर स्टडी करते हैं. तो देर आर सम मोर स्पेसिफिक करेक्टर्स सच एज इफ यू टॉक अबाउट द लिम्स एंड गर्डिल्स आर एबसेंट, चाहे वो पेक्टोरल गर्डिल है या पेल्विक गर्डिल्स हैं, ये दोनों ही एबसेंट होती हैं. ठीक है, पेक्टोरल एंड पेल्विक गर्डिल्स आर एबसेंट, एंड आईलिड्स आर इमूवेबल, इमूवेबल होती हैं. और निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, दैट इज ए टाइप ऑफ ए मेम्ब्रेन इन केस ऑफ ह्यूमन बींग्स, में तो वेस्टिजियल होती है. ठीक है ना, एक तरह से थर्ड आई का काम करती है इन केस ऑफ र्यूमिनेटिंग एनिमल्स में. तो बट सच काइंड ऑफ निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन इज ऑल्सो एबसेंट इन केस ऑफ स्नेक्स, आई मीन टू से दे आर नॉट एबल टू सी. तो वाइब्रेशंस बॉडी में जितने भी उनमें वाइब्रेशंस के द्वारा वट एवर वाइब्रेशंस आर टेकिंग प्लेस अराउंड देम, तो वो साउंड को एकदम से वो रिकॉग्नाइज करते हैं अपने सराउंडिंग्स के. तो टिम्पेनम और मिडल ईयर आर ऑल्सो एब्सेंट, सुन भी नहीं सकते ये, तो रिकॉग्नाइज करते हैं विद द हेल्प ऑफ वाइब्रेशंस, मिडल ईयर एंड टिम्पेनम. टिम्पेनम इज द टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, दे आर ऑल्सो एब्सेंट, ये भी क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं. तो ये सभी इम्पॉर्टेंट फीचर्स हैं स्नेक्स के. टिम्पेनम आर ऑल्सो एबसेंट, और यूरिनरी ब्लैडर इज ऑल्सो एबसेंट, यूरिनरी ब्लैडर में नहीं होता इनमें, आर एबसेंट. और मोर ओवर टांग इज बाइफेड, इनकी जो जीभ होती है ना आगे से बाइफेड होती है, इट टांग इज बाइफेड. और सम ऑफ दी इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स, तो टंग जो होती है प्रोट्रूसिबल भी होती है, सेंसिटिव टू कलर एंड दी वाइब्रेशन, टंग की हेल्प से ये कलर और वाइब्रेशन की पहचान करती है, कलर एंड वाइब्रेशंस
आर आइडेंटिफाइड विद द हेल्प ऑफ टंग. कुछ ऐसे इसमें रिसेप्टर सेल्स होते हैं जिसकी हेल्प से दे कैन रिकॉग्नाइज द वाइब्रेशंस वट एवर प्रेजेंट ऑल अराउंड देम. उसकी हेल्प से ही वो करती हैं. और टंग भी इनकी आगे से बाइफिड मैन मीन्स पार्टली डिवाइडेड होती है टू पार्ट्स में. ठीक है, अब इम्पॉर्टेंट हम देखते हैं जैसे कि पाइथन, अजगर, सबसे लार्जेस्ट स्नेक है ये, नियर अबाउट 10 to 25 feet होता है. और ये नॉन पॉइजनस है, ये तो कॉयल करता है बॉडी के चारों तरफ जो भी इट इज़. ऑल्दो इट इज़ ग्रीडेशियस एंड वट एवर काइंड ऑफ जो भी प्रे इसके कॉन्टेक्ट में आता है तो उसके चारों तरफ अपनी बॉडी को कॉयल कर लेता है अच्छी तरह से कसकर और उसको किल करता है. तो वैसे ही क्या है, नॉन पॉइजनस स्नेक है पाइथन और इसका कॉमन नेम है अजगर. मोरओवर सम पॉइजनस स्नेक्स जैसे नाजा नाजा इज गिवन. इंडियन कोबरा पॉइजनस है और नाजा बेंगोरस किंग कोबरा मोस्ट पॉइजनस स्नेक. सबसे ज़्यादा पॉइजनस स्नेक कौन सा है, किंग कोबरा. नाजा बेंगोरस इज ए साइंटिफिक नेम. बेंगोरस और क्रेट इट इज़ ऑल्सो ए पॉइजनस स्नेक. मोस्टली दे आर न्यूरोटॉक्सिक. न्यूरोटॉक्सिक मीन्स नर्वस सिस्टम पे अटैक करते हैं. तो न्यूरोटॉक्सिक स्नेक्स हैं ये. और पॉइजनस स्नेक्स में वॉट एवर काइंड ऑफ पॉइजन इज देयर दैट इज़ ए सॉर्ट ड्यू टू द पॉइजन ग्लैंड. एक तो इनमें जब भी ये वेन एवर दे बाइट ए पर्सन किसी को भी काटते हैं तो इनका एक टू डीप टीथ के निशान होते हैं. टीथ की निशानी होती है उस पर्सन की बॉडी पे. वेन देयर आर टू दिस क्या कहते हैं इसके ऊपर नज़र आ जाए उस पर्सन की बॉडी पे सच काइंड ऑफ पॉइंट्स आर विजिबल. या हम कह लें मार्क लाइक स्ट्रक्चर्स. टू डीप टीथ मार्क लाइक स्ट्रक्चर्स आर सिंबल फॉर दी. एक तो ये पहचान करते हैं कि दैट स्नेक इज ए पॉइजनस स्नेक. अगर पर्सन की बॉडी पर बहुत डीप टीथ के निशान हो तो वो क्या होते हैं, पॉइजनस स्नेक की निशानी है. एंड इफ़ दे आर ऑफ यू और वी शेप्ड तो नॉन पॉइजनस. जैसे टीथ होते हैं ना यू शेप्ड, इस तरह से वी शेप मार्क दे देते हैं तो देन ए सॉर्ट ऑफ नॉन पॉइजनस स्नेक की इंडिकेशन करते हैं वो. ठीक है, मोर ओवर सम और करेक्टरिस्टिक फीचर्स आर देयर ऑफ पॉइजनस स्नेक्स. एक तो इनके हेड या हुड पे क्या होती है, बिल्कुल स्मॉल स्केल्स प्रेजेंट होते हैं. स्मॉल स्केल्स ऑन हेड एंड हुड, ऑन हेड एंड हुड. और वेंट्रल पार्ट पर ब्रॉड स्केल्स होते हैं. हेड एंड हुड वेंट्रल पार्ट इज हैविंग ब्रॉड स्केल्स. ब्रॉड स्केल्स होंगे उनकी वेंट्रल साइड पे. और इसके अलावा जो इनके टीथ होते हैं दे आर ऑल मॉडिफाइड. जैसे उनके अपर जा होते हैं ना उस पर कुछ दो टीथ मॉडिफाइड हो जाते हैं जिनको फैंग बोलते हैं. तो अपर जा के टू टीथ मॉडिफाइड मॉडिफाइड होते हैं, काफ़ी पॉइंटेड होते हैं जिनको कहते हैं फैंग्स. और इसी के बेस पर पॉइजनस ग्लैंड होते हैं. बेस ऑफ फैंग आर हैविंग पॉइजनस ग्लैंड. और ये पॉइजनस ग्लैंड क्या होती हैं, दीज पॉइजनस ग्लैंड आर ए टॉप सॉर्ट ऑफ लेबियल ग्लैंड. लेबियल ग्लैंड दैट आर होमोलोगस टू, या हम कह लें होमोलोगस टू पैरोटिड ग्लैंड ऑफ ह्यूमन बींग्स. होमोलोगस टू पैरोटिड सेलिवरी ग्लैंड होते हैं ना जो माउथ में ह्यूमन बींग के, पैरोटिड सेलिवरी ग्लैंड ऑफ ह्यूमन ऑफ मैन. तो लेबियल ग्लैंड होते हैं जिनसे ये पॉइजन निकलता है. और ये जो फैंग होते हैं दे आर मॉडिफाइड मैक्सिलरी टीथ. मैक्सिलरी टीथ होते हैं. ठीक है, तो ये तो है सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स. और जितने भी मैरीन स्नेक्स होते हैं मोस्टली ये सब ज़्यादातर पॉइजनस ही होते हैं. मैरीन स्नेक्स और उनकी जो
टेल होती है लेटरली कंप्रेस्ड होती है, थोड़ी सी कंप्रेस्ड होती है लेटरल साइड पे. तो ऑल दीज आर इंडिकेशन ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ स्नेक्स. तो ये स्नेक्स की पहचान देते हैं. तो मोर ओवर वट एवर हैज़ बीन मैंशन, ओनली टू और थ्री स्नेक्स आर मैंशन. सो दिस इज रिगार्डिंग द स्नेक्स. नाउ वी कम टू द नेक्स्ट ऑर्डर क्रोकोडिलिया में, इन विच वी विल बी स्टडिंग अबाउट दी गेवियलिस और एलिगेटर, यानी कि घड़ियाल और क्रोकोडाइल के बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे. तो नेक्स्ट फोर्थ ऑर्डर वी स्टार्ट विथ क्रोकोडिलिया, जिसमें हमने ओनली टू मेंबर्स हैं ऑर्डर क्रोकोडिलिया के अंदर. एक तो वो क्रोकोडाइल ही है, क्रोकोडाइल. इसको साइंटिफिकली हम क्या बोलते हैं, एलिगेटर इज कॉल्ड. क्रोकोडाइलिया और एलिगेटर, मैक्सिमम मैक्सिकन एलिगेटर, एलिगेटर. बॉडी इज हॉर्नी, बोनी, स्क्यूट्स और स्केल. काफ़ी मासिव होती है बॉडी, बॉडी स्क्यूट्स और स्केल्स और मासिव बॉडी इज देयर. बॉडी काफ़ी मासिव होती है, हैवी होती है, आपने देखा ही होगा. और ये एम्फीबियंस होते हैं, लैंड पर भी रहते हैं और वाटर में भी रहते हैं. एम्फीबियंस लिव इन लैंड एज वेल एज ऑन वाटर. तो ये मेन फीचर्स हैं किसके, एलिगेटर के. गेवियला घड़ियाल बोलते हैं, जस्ट सिमिलर टू इट. नेक्स्ट इज गेवियलिस, कॉमन नेम इज घड़ियाल. दे आर ऑल्सो प्रोसेसिंग द सेम काइंड ऑफ फीचर्स बोथ ऑफ देम. और इसमें व्हाट वी हैव टू कीप इन माइंड, दे आर हैविंग नो लॉन्ग स्नाउट. बाद में आना, बाद में. लॉन्ग स्नाउट होता है, लॉन्ग स्नाउट, आगे से काफ़ी लंबा इनका स्नाउट होता है. वो तो देखने से इनकी पहचान हो जाती है. इफ दे आर हैविंग, इनका कहीं पे भी हम फिगर देखें तो इमीडिएटली वी कैन रिकॉग्नाइज बिटवीन द टू, एलिगेटर्स में भी और ये गेवियलिस घड़ियाल में. ऑल्दो दे आर सिमिलर, सेम हॉर्नी और मासी बॉडी इज देयर एंड दे आर एम्फीबियंस. और एम्फीबियंस होते हैं कि दे कैन लिव इन वाटर एज वेल एज ऑन लैंड पर रहते हैं. और टीथ भी इनके काफ़ी थिकोडेंट. और इनका वन मेन इंपॉर्टेंट करेक्टर दैट आई फॉरगेट टू टेल यू, जो हम स्टार्टिंग से ही पढ़ते आ रहे हैं, क्रोकोडाइल्स हैव फोर चैम्बर्ड हर्ट. वैसे तो थ्री चैम्बर्ड होता है ना, इनमें फोर चैम्बर्ड होते हैं. और टीथ भी इनके थिकोडोंट होते हैं, एम्बेडेड इन द सॉकेट. थिकोडोंट टाइप ऑफ डिफरेंट टीथ आर प्रेजेंट. ठीक है, डायफ्राम इज ऑल्सो प्रेजेंट, थिकोडोंट टीथ. और दीज ऑर्गेनिजम्स दे आर अमोनोटेलिक, अमोनोटेलिक होती हैं. दैट मीन्स वेस्ट प्रोडक्ट इनका क्या होता है, अमोनिया दैट दे रिलीज इन द वाटर. ठीक है, और स्नेक्स और लिजर्ड्स में, स्नेक्स एंड लिजर्ड में जो कि हम पहले कर चुके हैं, दे आर यूरिकोटेलिक. क्या होती हैं, यूरिकोटेलिक होती हैं. और टॉर्टोइज और टर्टल जो उससे पहले हमने किया था, दे आर यूरियोटेलिक. टॉर्टोइज एंड टर्टल यूरियोटेलिक. यूरियोटेलिक मीन्स दे प्रोड्यूस द यूरिन, यूरिया प्रोड्यूस करते हैं जो यूरिन की फॉर्म में बाहर आता है. ठीक है, और यूरिकोटेलिक में यूरिक एसिड की फॉर्म में, सॉलिड समझ लो कि एक्सक्रीटरी वेस्ट मटीरियल होता है, सेमी सॉलिड, जैसे कि बर्ड्स का होता है. तो दिस इज रिगार्डिंग दी क्लास रेप्टीलिया अलॉन्ग विद देयर स्पेसिफिक मेंबर्स. नाउ वी कम टू दी नेक्स्ट क्लास, एविस और बर्ड्स.